आज आया मेरा सिल्वर प्ले बटन और मैं उस लोकेशन पे पहुंच जाता हूं जहां की लोकेशन मैंने डाली थी। तो कुछ देर के बाद अंकल का फोन आता है और बोलता है वो उस लोकेशन पे डिलीवरी नहीं हो सकता। तो मैं दोस्त को बुलाता हूं और बाइक को स्टार्ट करे काफी ज्यादा खुशी में मैं जल्दी से निकल जाता हूं और जल्दी जाते जाते मैं पहुंच जाता हूं उस जगह पे। और यहाँ पे मैं सिग्नेचर वगैरह करने के बाद डिलीवरी लेके चले आता हूँ। आते समय मैंने लिया कुछ लिमिटेड शॉट, तो मोबाइल को उल्टा कर लीजिए। Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can. तो मैं घर पहुंचने के बाद पापा से अनबॉक्सिंग कराता हूं और फुल वीडियो देखने के लिए मिस्टर ब्लैक वो हैकर पे जाके देख सकते हो। और मैंने कुछ फोटो खींचा है तो आप लिए देख लो। Go.